All right. Hi, everyone. A very, very good afternoon to all of you. Welcome to another weekly roundup session with me, Ankit, aapka host. And those, all those people who are joining us on the YouTube channel, please don't forget to like, share and subscribe to the channel. आपके सब्सक्रिप्शंस, आपके लाइक्स हमारे को बहुत मोटिवेशन देते हैं टू कीप गोइंग एंड कीप कमिंग अप विद दिस कंटेंट. वी आर इवन गिविंग यू दिस कंटेंट इन वेरी वेरी डिफिकल्ट टाइम्स एज द कंपनी, एज वी एज अ कंपनी आर फेसिंग अ लॉट ऑफ आवर टीम मेंबर्स आर डाउन विद कोविड, बट वी आर स्टिल कंटिन्यूइंग टू गिव यू व्हाटएवर वी कैन टू द बेस्ट ऑफ आवर एबिलिटीज. सो योर लाइक्स, योर सब्सक्रिप्शंस ऑलवेज ऑलवेज हेल्प, राइट? सो दैट्स पॉइंट नंबर वन. पॉइंट नंबर टू, आप सब लोगों के सामने, if you are able to see on your screen, there are two Telegram channels that we have. Firstly is the Telegram channel for IPM aspirants. Aap isme DUJAT aspirants bhi maan sakte hain, IPM at Pratham Test Prep. And the second one is specially for law aspirants targeting CLAT, CLAT at Pratham on Telegram. You can subscribe to our Instagram channel. You can, obviously you're already on our face, on our YouTube page. So please don't forget to subscribe to the channel and don't forget to press the bell icon. That's importantly. These are the two helpline numbers that we have. In case you have any queries or you wish to join the Pratham Crash Course batch immediately, these are the two numbers that you need to call. You can also take down another number, 8826444288. And the other number that you can call is 5x975392. Right? So this is the number. Ye number isliye nahi chalega kyunki office hamare sare band hain. So that's the alternate number that you can call us on, right? So welcome to another YouTube live session. Hamare paas ek bahut hi interesting, we also have a very interesting Quora space. I hope all of you are on Quora, right? You can have a look at our space, best UG colleges in India, जहाँ पे आप अपने colleges से related queries हमसे पूछ सकते हैं, and we'll be more than happy to take those questions. Or you can find Pratham's faculty there on Quora, and you can directly ask question, right? You can find me. I am Ankit. You can ask me questions directly. Aap Ankit Kapoor ko search kar sakte hain on Quora, and you can start following me in case the questions that I answer appeal to you in some way. So you can follow my Quora space as well. But this is a good Quora space for you to follow as well. ठीक है, ये सब लोग, ये सारी चीजें हमने ऑलरेडी नोट कर ली होंगी. तो हम आज के लिए आगे बढ़ते हैं टू द फर्स्ट वीकली राउंड अप, विच इज दिस वन, राइट? ऑल राइट, सो द फर्स्ट वीकली राउंड अप दैट वी हैव इज ऑफ, पहले नंबर पे वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, राइट? ये वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे जो था, ये 3rd May को सेलिब्रेट होता है, राइट? इट इज बेसिकली टू इन्फॉर्म ऑल द पीपल दैट हाउ टू गो अबाउट दैट फ्रीडम ऑफ प्रेस एंड फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन आर फंडामेंटल राइट्स एंड वी ऑल हैव टू एंजॉय दैट. 2021 का जो थीम था फॉर द वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे वॉज इंफॉर्मेशन एज अ पब्लिक गुड. Information as a public group. इस दिन 3rd May को basically UNESCO जो है एक conference भी conduct करता है हर साल, press World Press Freedom Day पे. For 3rd May को उन्होंने conduct की थी इस बार, जो हुई थी 2021 की हुई थी नमीबिया. So I'll just quickly check the spellings, right? राइट, नमीबिया में हुई थी. राइट, एंड दिस प्लेस इज कॉल्ड विंडहुक. प्लेस इज कॉल्ड विंडहुक, जहां पे ये प्रेस फ्रीडम डे का
थीम भी बताया गया था, विच इज इंफॉर्मेशन एज अ पब्लिक गुड। अगर मैं आपसे पूछूं कि ये 2020 को कहां हुई थी, जैसे सेम वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे पे यूनेस्को एक कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज करता है, सो 2021 में नामीबिया विंडहॉक में हुई थी, 2020 में कहां हुई थी, तो उसका आंसर है नेदरलैंड्स में, एंड द प्लेस इज कॉल्ड द हेग, HAGUE. ठीक है, आप सब लोगों को ये चीजें याद हैं, सो डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब टू द चैनल गाइस, एवरीवन प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब टू द चैनल, लाइक सब्सक्राइब राइट। सो 2020 में नेदरलैंड्स में हुई थी, द हेग में, और 2020 का जो थीम था वॉज जर्नलिज्म विदाउट फियर और फेवर, जर्नलिज्म विदाउट फियर और फेवर, ये 2020 की थीम थी। सो आई होप आप सब लोगों ने नोट डाउन कर ली है, अगर आप सब लोगों ने नोट डाउन कर ली है बहुत अच्छी बात है। ऑल ऑफ यू हु आर वॉचिंग दिस वीडियो, वॉचिंग दिस लाइव सेशन, प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक द पेज, सब्सक्राइब टू द चैनल, सब्सक्राइब टू द टेलीग्राम पेजेस दैट वी हैव, subscribe to our Facebook or Instagram pages, right? So keep in touch with us. So whichever way we are giving out information, you are always going to benefit out of it. Hi Sanya, hi Chaitanya, hi Rupika, hi Adnan, hi Kashish, right? So aap sab logon ne ye note down kar liya hai, right? So 2021 mein kahan hui thi, 2020 mein kahan hui thi, right? So ye wo cheeze hain jo aapko important mani jayengi from the वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे पर्सपेक्टिव। ठीक है, और कोई इंफॉर्मेशन जो आपको पूछनी हो, कैन यू आस्क एनी क्वेश्चन, इन केस यू वांट टू आस्क एनी क्वेश्चंस विद रिस्पेक्ट टू दिस, फील फ्री टू आस्क, या तो फिर हम आगे बढ़ सकते हैं टू द नेक्स्ट स्लाइड। All right, we are now on number two. We are on number two, which is the information about world's longest pedestrian bridge, which has opened up in Portugal, right? Opened up in Portugal. आप सब लोगों को पोर्चुगल का कैपिटल पता है, लिस्बन। I hope I am correct. This is coming out of my information as well. So I hope I have given you the correct answer. Ayush, yes, it is worth solving 2010 and 2011 papers as well, because questions repeat होने में कोई दिक्कत नहीं हो सकती, maths, logical reasoning और English के questions repeat हो ही सकते हैं। Anika, if you have to catch up on all current affairs, हमारे इस channel पे every Monday, Wednesday, Friday, हमारे पिछले तीन दिन के current affairs channels के ऊपर current affairs जो हुई हैं उनकी YouTube lives होते हैं, कल भी होगा हमारा 6 बजे के करीब, right? And every Tuesday we do a weekly roundup of all the important things that have come up. So that is how one, you can keep in touch with all the things that are happening now. Uske alawa aap agar pratham students hain Anika, to bahut achhi baat hai, firstly congratulations and welcome to the family. Secondly, aap kya kar sakte hain, aapke paas pichle pure saal ke monthly daily snapshots, monthly compendiums and monthly questionnaire hain, to aap July 2020 se aap isko utha ke पढ़ना शुरू कर सकते हैं। ये अभी भी एवरीडे बेसिस पे अपलोड होते रहते हैं, सो यू आर इन, यू विल प्रॉब्ली बी एबल टू सब्सक्राइब टू इट एंड कीप ऑन रीडिंग टू इट एज वेल। खुशी, ये आपके जो चैनल है, यू जस्ट हैव टू गो टू टेलीग्राम, सर्च फॉर दीज चैनल्स एंड जस्ट जॉइन, दे आर फ्री, राइट? दैट्स खुशी, ओके। यस माधव, इट्स ऑन PSIS। कशिश सर, इज इट्स बेटर टू रीड क्वेश्चन? Yeah, depends. आपको कौन सी मेथोडोलॉजी ज्यादा सूट करती है, इन द सेंस कि आप अगर अपने आप को लगते हैं कि यार आप पढ़ के ज्यादा अच्छी तरह याद रह सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, या आपको लगता है कि अगर आप वीडियो देख के अपने चीजें आपको ज्यादा अच्छी याद रह सकती हैं, तो विच एवर वे दोनों ऑप्शन आपके लिए खुले हैं। आयुष, यार देखो 2020 कैन बी कंसिडर्ड एन एक्सेप्शन प्योरली बिकॉज पता नहीं कैसे हुआ था, इस साल भी पता नहीं कैसे होने वाला है, बट इट्स ऑलवेज गुड टू बी प्रिपेयर्ड फॉर द वर्स्ट, सो प्रिपेयर फॉर द मोस्ट डिफिकल्ट सेक्शन सो दैट व्हेनेवर अ पेपर कम्स इजी यू फाइंड इट वेरी वेरी इजी।
अगर आप इजी के लिए तैयारी करेंगे और हल्का सा डिफिकल्ट आ गया तो आपको लगेगा पेपर बहुत डिफिकल्ट है, बट अगर आप डिफिकल्ट पेपर के लिए तैयारी करेंगे और पेपर आसान आता है तो आपको आसान ही लगेगा, राइट? सो ऑलवेज रिमेंबर दैट. So we are now coming down to the next important news, which is world's longest pedestrian bridge has opened up in Portugal, jiska capital Portugal ka capital hai Lisbon, I think I am right. Uske baad it's named as Oroca, the longest pedestrian bridge ka naam unhone rakha hai Oroca, theek hai ji. So that is an important name for you to remember. It's half a kilometer long. Actually, agar aap exact naapne ki koshish kare to 516 meters long hai ye, and it is on the Paiva river ke upar ye world's longest bridge hai. Aap image mein bhi dekh sakte hain how beautifully it is capturing. It's a steel bridge, right? Steel cables hanging through a V-shaped concrete pillars which connect the bank of the Paiva river, aur is in rivers ke beech mein hai. Ye actually 175 meter unchai pe hai, so it is very very important that you note that kitni unchai pe hai, so that you know how difficult it would have been to build this bridge. Koi question, any other question that you have? Okay. कार्तिक विल गेट बैक टू दैट. अभी पहले वीकली जो है हमारी स्नैप वो है, डेली वीकली राउंड अप है, उसे कर लें, ठीक है? सो अगर अभी तक आपने पीपल हैव जॉइंड द लाइव सेशन राइट नाउ, प्लीज लाइक द वीडियो, राइट? सब्सक्राइब टू द चैनल ताकि आप कोई भी अच्छा नया लाइव सेशन मिस ना करें, एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन. ये तीन चीजें बहुत ज्यादा जरूरी हैं. आई वांट टू सी ऑल द पीपल हु आर वाचिंग दिस वीडियो टू मेक श्योर दैट यू हैव लाइक द वीडियो, राइट? सो दैट वी आर एबल टू गिव आवरसेल्व्स अ गुड राउंड ऑफ अप्लॉज. Yes, but Khushi, you will still have to do it from July 2020. Right? ये longest है, highest अलग होता है, longest अलग होता है बेटा. Highest and longest के बीच में confused हो जाए. Highest is ऊंचाई की तरफ से, longest is length की तरफ से. Right? ये clear है. अब हम आगे बढ़ सकते हैं third important information की तरफ. The third important information is about the world's largest aeroplane, which was called the ROC, plane named the ROC. Kisne banaya? Stratolaunch ne banaya hai, which has completed its second test flight. It's the world's biggest or the largest airplane, right? It's longer than the American football field. Right, with a wingspan of about 3 Boeing 747s, उनको मिला के उतना बड़ा इसका wingspan है. Important चीज जो आपको जो याद करनी है, एक तो उस plane का नाम, which is called ROC. किसने बनाया? Stratolaunch ने. These are the two important things that he, and the second test flight happened in California. ठीक है, ये तीन चीजें आपको याद रखनी है. इसकी top speed approximately 200 miles per hour थी, right? और ये 3 घंटे 14 मिनट चला था. And it rose up to the height of 14,000 feet, right? So these are the three things that you have to remember, right? Ki Stratolaunch hai, ne banaya hai, ROC iska naam hai, ROC, not ROCK, it is ROC. Ye California mein iski second flight hui thi, 14,000 feet ki uchai tak gaya tha, 199 miles per hour ya 200 miles per hour iski top speed thi, and it flew for a time span of 3 hours 14 minutes, right? अभी भी काफी बच्चे वेट कर रहे हैं कि यार आपको कितना रिमाइंडर की जरूरत है लाइक करने के लिए. यार लाइक द पेज, सब्सक्राइब टू द चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, राइट? दीज आर द थ्री थिंग्स दैट यू हैव टू डू कम व्हाट मे. हमारे को भी थोड़ी इंकरेजमेंट की जरूरत है यार. वी आर एज अ कंपनी वी आर फेसिंग वेरी वेरी टफ टाइम्स, राइट? आवर टीम इज डाउन, आवर टीम मेंबर्स आर डाउन, आवर टीम मेंबर्स फैमिलीज आर डाउन, सो इट इज टफ टाइम.
We are hoping and wishing and praying that everyone who is suffering from COVID or their family members are suffering from COVID come out unhurt and back to full health, right? Please pray for anybody and everyone who is currently down with COVID, they come out unhurt, irrespective whether you know them or you don't know them. It is very, very important that we pray for everyone's well-being. Very, very important cheez jo mujhe, which gives me a lot of happiness, is as a country, we have come together to help each other, right? Whatever shortcomings we might have had in terms of oxygen or beds or whatever, we as a country, we as a varied country, all the religions are contributing their level best to make sure that everyone who's down gets an access to an oxygen bed, whether it is the Gurdwara, the school auditoriums. I heard that Mount Carmel Dwarka also converted their auditorium into a makeshift oxygen bed. So everyone is doing their bit. Everyone is contributing. We have our small friend circle, which is got together and providing ambulances to critical patients. So there are groups everywhere. So as a country, we have come together and we're making sure that everyone gets access to some kind of help that they want, right? So please, aap sab logon se prarthna hai ki jin logon, whichever religion that you are part of, whichever faith that you believe in or you don't believe in, but keep praying for the fast recovery of people who are currently down with COVID, right? That's very, very important for us as a country. This time, the COVID is taking a very heavy price on all the families, right? Whether it is our extended family or immediate family, it has taken a heavy toll. So let's pray. Let's send out positive vibes to everyone that they come out with flying colors, with the best of health, and they're able to resume their normal life soon, right? Sorry, thoda main beh gaya. Okay. Sahil, will IPM Rohtak be delayed? Yeah, may IPM Rohtak? I don't know. As of now, nobody knows. As of now, what we can definitely assume and note is that abhi sab ke sab jitne bhi log hain hamare aas paas, wo sab COVID se bhi lad rahe hain. Kahin na kahin, kahin aap school ke teachers ki baat karein, kahin aap college professors ki baat karein, somewhere or the other, everyone is facing this pandemic. Wherever they are. So let's give some time to everyone ki kya hone wala hai aur kaise hone wala hai. Aap apni padhai chalu rakhiye. Agar aap safe hain, secure hain, bahut achhi baat hai. Please make the best use of it. We are trying to give out the best that we can in terms of quality education to all of you. So all the best, guys. Theek hai? Okay. IPM Rohtak ki special classes nahi hongi, GPMAT ki hongi, which can cover IPM Rohtak as well. Cyanide Singh, static GK कैसे करना बेटा? Start up with attending your classes. Class attend करने के बाद जो topic हमने पढ़ाया है वो आप book से refer कीजिए. हमारी books के अंदर अगर आप देखेंगे तो important bold में काफी सारी चीजें लिखी होती हैं, तो which basically says that they are important points to note. ठीक है जी? Okay. अब आगे बढ़ते हैं to the next slide, which is world's first artificial intelligence ship. Mayflower 400. ये आप लोगों ने अगर हमारा कल का लाइव सेशन देखा होगा जूही मैम के साथ, तो मैम ने ये जरूर बताया था वर्ल्ड्स फर्स्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिप मेफ्लावर 400. ये दो लोगों से ने मिलके बनाई है. पहला इज द मरीन रिसर्च टीम ऑफ रिसर्चर्स फ्रॉम मरीन रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन प्रोमेयर एंड IBM. सो ये अगर आपको याद रखना है Mayflower का किसकी कोलैबोरेशन है, इट इज प्रोमेयर प्लस IBM. IBM का नाम सब लोगों ने सुना होगा. व्हिच इज इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स. इट्स अ कंप्लीटली ऑटोनॉमस शिप. इट्स अ 15 मीटर लॉन्ग ट्राइमरन व्हिच वेज 9 टन्स, राइट? It will begin its transatlantic voyage on 15th of May. Abhi hua nahi hai, so it will be starting very, very soon, which is basically to analyze or track aquatic mammals
दैट्स पॉइंट नंबर वन. मैमल्स को देखना कि क्या उनकी हेल्थ है, एनालाइज द अमाउंट ऑफ प्लास्टिक इन द वाटर एंड स्टडी मरीन पोल्यूशन. ये तीन चीज़ों के लिए प्रोमेयर या मे फ्लावर 400 बनाई गई है, विच इज़ कोलैबोरेशन बिटवीन प्रोमेयर एंड IBM. ठीक है, इट इज़ पावर्ड बाय आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस and sun's energy, so it has solar panels, so solar panels also power it with solar energy. ठीक है, जैसे मैंने बताया मरीन रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन प्रोमेयर और IBM की कोलैबोरेशन के साथ मिला था. प्रोमेयर ने $1 million इन्वेस्ट किए थे, बट टेक्नोलॉजी एंड अदर नॉलेज का कॉन्ट्रीब्यूशन इनको मिला था इंडिया से, USA से एंड स्विट्जरलैंड से. ठीक है, इन तीन जगहों से इनको मिला था. सो रेस्ट अश्योर्ड इट इज इम्पॉर्टेंट दैट वी नो व्हाट्स हैपनिंग एंड व्हाट्स नॉट. अभी तक सारे लोगों ने लाइक नहीं किया है चैनल, प्लीज लाइक कर दीजिएगा. डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू आवर टेलीग्राम चैनल्स, विच इज IPM एट प्रथम टेस्ट प्रेप, विच इज फॉर IPM एंड DUJAT एस्पिरेंट्स. देन वी ऑल्सो हैव CLAT एट प्रथम, विच इज फॉर CLAT एंड लॉ एस्पिरेंट्स. आप हमारा इंस्टाग्राम पेज को भी ज्वाइन कर सकते हैं. यू कैन लाइक दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब टू द प्रथम यूट्यूब चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन. राइट, ये सारी चीजें हमने कर ली हैं, आगे बढ़ सकते हैं. अगर हम आगे बढ़ सकते हैं तो गिव मी अ थम्स अप. इफ यू कैन मूव अहेड प्लीज गिव मी अ थम्स अप. चलिए आगे बढ़ते हैं टू द नेक्स्ट स्लाइड. थैंक यू गाइज फॉर गिविंग अस अ थम्स अप. नेक्स्ट वी आर मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट फिफ्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट हियर टुडे, व्हिच इज द साइंटिस्ट हैव डिस्कवर्ड द स्मॉलेस्ट नोन ब्लैक होल इन द मिल्की वे गैलेक्सी कॉल्ड द यूनिकॉर्न. राइट, कॉल्ड द यूनिकॉर्न. सो ये एक इम्पॉर्टेंट चीज है जो आपको याद रखने की जरूरत है कि द स्मॉलेस्ट ब्लैक होल इन द मिल्की वे इज गोइंग टू बी और इज गोइंग इज कॉल्ड द यूनिकॉर्न. राइट, इट्स द स्मॉलेस्ट ब्लैक होल एंड क्लोजेस्ट टू आर सोलर सिस्टम. सो द यूनिकॉर्न इज नॉट जस्ट द वर्ल्ड स्मॉलेस्ट नोन ब्लैक होल, बट इट इज ऑल्सो क्लोजेस्ट टू आर सोलर सिस्टम. सो हमारे सोलर सिस्टम के सबसे ज्यादा पास है. सो टू थिंग्स, फर्स्टली it is known as the smallest black hole in the Milky Way, and second is it is the closest black hole to our solar system. So ye do important points hain jo aapko yaad rakhne ki zarurat hai. Theek hai ji, this black hole that we are talking about is approximately 3 times the mass of our sun. ठीक है, इट्स अबाउट 1500 लाइट ईयर्स अवे एंड व्हिच एसेंशियली मींस 9.5 ट्रिलियन किलोमीटर्स फ्रॉम अर्थ. ठीक है, द ब्लैक होल व्हिच इज एट द सेंटर ऑफ द मिल्की वे गैलेक्सी इज सैजिटेरियस ए. ठीक है जी, तो ये ज्यादा जरूरी है कि आप याद रखें. इसके साथ साथ आपको ये देखना है, ये जो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने डिस्कवर किया वो कहाँ के हैं. दे आर पार्ट ऑफ दी, दे आर फ्रॉम ओहायो स्टेट यूनिवर्सिटी रिसर्च. राइट, दे आर फ्रॉम द ओहायो स्टेट यूनिवर्सिटी रिसर्च हु हैव डिस्कवर्ड दिस स्मॉलेस्ट ब्लैक होल कॉल्ड द यूनिकॉर्न इन द मिल्की वे, एंड इट्स ऑल्सो द क्लोजेस्ट ब्लैक होल टू आवर सोलर सिस्टम. द ब्लैक होल विच इज एट द सेंटर ऑफ द मिल्की वे गैलेक्सी इज सैजिटेरियस ए. 1500 light years away है, which is approximately 9.5 trillion kilometers from Earth. So अगर आपसे ये भी कोई पूछे कि light year क्या है, it is also a measure of distance, right? ये distance भी measure करता है, right? It measures. So it's a format or it's a measurement, like kilometers is a measurement of distance, so is light year.
Anything else? All right. So light year approximately kya hota hai? Light year 1500 light years is the distance traveled by light in a year, or approximately 9.5 trillion kilometers from Earth. चलिए ये clear है. अब थोड़ा सा हम पहले जाएंगे, पिछली slide पे वापस जाएंगे जहाँ पे हमने discuss किया था Mayflower 400. आपको याद है मैंने बताया था कि it's a collaboration between ProMare and IBM. IBM का थोड़ा सा और बात कर लेते हैं. Right, I'll quickly remove inks on the slide. चलिए, okay. अब हम बात कर रहे थे IBM की, right? Now IBM का, can somebody tell me what is the full form of IBM? Let me go back. Right, so can somebody tell me the full form of IBM? IBM को कोई full form बता सकता है, please, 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 please. Can we move? Can somebody tell me the full form of the IBM? International Business Machines. बिल्कुल सही, मेधा, राघव, कशिश, दिव्यांश, इशिका, very good. So International Business Machines का full form is the full form of IBM. मेरा question जो है, वो ये question है. थोड़ा सा आपको मैं इसको और elaborate करना चाहता हूँ कि chairman and CEO of IBM कौन है? अरविंद कृष्णा. अब अरविंद कृष्णा क्यों इम्पोर्टेंट है? चेयरमैन एंड सीईओ ऑफ आईबीएम अरविंद कृष्णा क्यों इम्पोर्टेंट है? पहली चीज, अगर आप एक कोई भी मैनेजमेंट एंट्रेंस के हिसाब से भी अगर आप देख रहे हैं, या आप लॉ एंट्रेंस के हिसाब से भी देख रहे हैं, एनी काइंड ऑफ बिजनेस न्यूज इज ऑल्सो पार्ट ऑफ करंट अफेयर्स. तो यू शुड नो एग्जैक्टली कि क्या बिजनेस वर्ल्ड में भी क्या चल रहा है और क्या नहीं चल रहा. Right, so Arvind Krishna is important because he is a person of Indian origin heading an international company. So a person of Indian origin heading an international company automatically makes it a very very important information from an entrance perspective. अगर आप इससे बात करें तो ये आपका leaked question definitely हो सकता है कि Arvind Krishna कौन सी कंपनी के चेयरमैन एंड सीईओ हैं, या IBM के चेयरमैन एंड सीईओ कौन है, राइट? सो ये आपका लीक्ड क्वेश्चन आप मान सकते हैं. इसके साथ साथ आपको ये भी जानना जरूरी है कि IBM के चेयरमैन एंड सीईओ तो ये हैं, बट प्रेसिडेंट कौन है? प्रेसिडेंट है जेम्स व्हाइटहर्स्ट. ठीक है जी, थैंक्स कुणाल. जेम्स व्हाइटहर्स्ट जो है इनके प्रेसिडेंट है. अरविंद कृष्णा ने किसको रिप्लेस किया था? वर्जीनिया रोमेटी को, या जिनी रोमेटी कह सकते हैं, इनका पूरा नाम है वर्जीनिया रोमेटी, पॉपुलर नोन एज जिनी रोमेटी. इनको रिप्लेस किया है अरविंद कृष्णा ने. ये हमारे आईआईटी कानपुर के पास आउट है. सो इज अ पास आउट. ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इट्स इंपॉर्टेंट दैट यू नोट दैट योर IITs are also producing top-notch people who are heading international companies, right? So Arvind Krishna, IBM important है, James Whitehurst important है, और ये leaked question इसलिए है क्योंकि एक Indian person of Indian origin, इनकी citizenship अब American हो चुकी है, but a person of Indian origin heading an international company becomes an important from an exam point of view. ठीक है, clear है, आगे बढ़ सकते हैं. कुणाल, जिनी रोमेटी है, रोबेटी नहीं है, रोमेटी. जिनी रोमेटी है. ठीक है जी, अब हम आगे बढ़ते हैं टू द नेक्स्ट वन. ये हमने डिस्कस कर लिया, लेट्स मूव ऑन टू द सिक्स्थ इंपॉर्टेंट न्यूज है वो ये है कि विप्रो ने एचसीएल टेक को ओवरटेक कर लिया टू बिकम द थर्ड मोस्ट वैल्यूड इंडियन आईटी फर्म. राइट,
थर्ड मोस्ट वैल्यूड इंडियन आईटी फर्म बन गई विप्रो। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट, पहली ये है, पहले नंबर पे है टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, दूसरे नंबर पे है इंफोसिस और तीसरे नंबर पे है अब विप्रो। तो सीक्वेंस आपको बताना चाहिए, द मोस्ट वैल्यूड इंडियन आईटी फर्म राइट नाउ इज टीसीएस, जिसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन इज अबाउट 11.5 ट्रिलियन रुपीज। इंफोसिस की उसकी आधे पे, अप्रोक्सीमेटली उसके आधे पे 5.72 ट्रिलियन एंड विप्रो की है अबाउट 2.65 ट्रिलियन रुपीज। ठीक है जी, तो अब इसी को थोड़ा सा और आगे एक्सपैंड करते हैं। प्लीज नोट, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज इज अ सब्सिडरी ऑफ टाटा सन्स। टाटा सन्स के चेयरमैन कौन है? टाटा सन्स के चेयरमैन है एन चंद्रशेखरन। एंड करंट सीईओ, एमडी एंड सीईओ ऑफ टीसीएस, टीसीएस के एमडी एंड सीईओ कौन है? राजेश गोपीनाथन। ठीक है जी, राजेश गोपीनाथन इनके टीसीएस के एमडी एंड सीईओ। ये याद रखिएगा यार, टाटा सन्स के चेयरमैन जो है एन चंद्रशेखरन, ये बाय डिफॉल्ट सारी टाटा कंपनीज की चेयरमैन है, अपार्ट फ्रॉम बीइंग द चेयरमैन ऑफ टाटा सन्स, और बाय वर्च्यू ऑफ बीइंग द चेयरमैन ऑफ टाटा सन्स ही इज द चेयरमैन ऑफ ऑल टाटा कंपनीज। ठीक है, सो टीसीएस का हमने बात कर ली, इंफोसिस की बात कर लेते हैं। इंफोसिस के फाउंडर्स अगर आप मुझे बता दें तो बहुत बढ़िया होगा। देयर वर 7 फाउंडर्स ऑफ इंफोसिस हु यूज्ड टू वर्क टुगेदर फॉर अ इन अ कंपनी एंड देन दे ऑल वेंचर्ड आउट टुगेदर टू स्टार्ट इंफोसिस। कैन समबडी टेल मी द 7 फाउंडर्स ऑफ इंफोसिस? राइट, सो 7 फाउंडर्स, नारायण मूर्ति हैं, नंदन नीलकनी हैं, एस गोपालकृष्णन हैं, एस डी शिबूलाल हैं, दिनेश अरोड़ा हैं, एन एस राघवन हैं एंड अशोक अरोड़ा हैं, के दिनेश हैं अशोक अरोड़ा। सो 7 कौन हैं? पहले एन आर नारायण मूर्ति, दूसरे नंबर पे आते हैं नंदन नीलकनी, फिर आते हैं एस गोपालकृष्णन, फिर आते हैं एस डी शिबूलाल, उसके बाद आते हैं एन एस राघवन, उसके बाद आते हैं के दिनेश और आखिरी में आते हैं अशोक अरोड़ा। ये हैं वो 7 फाउंडर्स ऑफ इंफोसिस। ठीक है जी, अगर अभी आप आज की डेट में पूछें कि इंफोसिस के चेयरमैन कौन है, तो आंसर है नंदन नीलकनी। And MD and CEO is Salil Prakash. Salil Parekh, sorry. Salil Parekh. Wipro ke chairman of Wipro is son of Azim Premji, Rishad Premji, and the MD and CEO of Wipro right now is Thierry Delport. Thierry Delporte कह सकते हो, Thierry Delport बोल सकते हो, whichever way you want to pronounce it, right? So ये 3 चीजें important हैं कि TCS की leadership team कौन है, Wipro की leadership team कौन है और Infosys की leadership team कौन है। इसके साथ साथ क्योंकि HCL Tech की बात हो रही है, chairperson कौन है इनकी? Chairperson है रोशनी नाडर। रोशनी नाडर इनकी चेयरपर्सन है। सीईओ कौन है इनके? इनके सीईओ है सी विजय कुमार। सी विजय कुमार, ठीक है। तो हमने 4 मोस्ट वैल्यूड इंडियन आईटी फर्म्स की बात करी। पहला है पहले हैं आपके टीसीएस, जो टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज का फुल फॉर्म है। इट्स पार्ट ऑफ टाटा सन्स, चेयरमैन ऑफ टीसीएस और बाय डिफॉल्ट चेयरमैन ऑफ टाटा सन्स इज एन चंद्रशेखरन, एमडी एंड सीईओ ऑफ टीसीएस इज राजेश गोपीनाथन। उसके बाद आता है नंबर 2 पोजीशन पे आपकी इंफोसिस, 7 उनके फाउंडर्स थे जिनके नाम मैंने बता दिए, यू कैन गो बैक एंड नोट देम डाउन। चेयरमैन करंट डेट पे नंदन नीलकनी,
और सलिल पारेक उनके एमडी एंड सीईओ हैं। फिर हम बात करते हैं थर्ड नंबर पे विप्रो की। विप्रो के चेयरपर्सन इज रिशाद प्रेम जी, सन ऑफ अजीम प्रेम जी, एंड एमडी एंड सीईओ विप्रो इज थियरी डेलपोर्थ। सो फोर्थ पे है आपकी HCL Tech। HCL Tech की चेयरपर्सन इज रोशनी नंडार एंड सीईओ इज सी विजय कुमार। चीफ सॉफ्टवेयर ऑफिसर CSO इज शिव नडार। ठीक है जी, ये क्लियर है आप सब लोगों को? आप सब लोगों ने नोट कर लिया? चलिए अब आगे बढ़ सकते, अगर हम आगे बढ़ सकते हैं तो कृपया करके बता दीजिए कि हम आगे बढ़ सकते हैं। थैंक्स तार्थक, थैंक्स कशिश। मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्लाइड व्हिच इज द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज, व्हिच इज न्यूज नंबर 7, इज द गवर्नमेंट हैज नेम्ड टी रविशंकर एज द न्यू डेप्यूटी गवर्नर ऑफ RBI। टी रविशंकर एज द न्यू डेप्यूटी गवर्नर ऑफ RBI। ये अभी इन्होंने रिप्लेस किया था BP कनंगू को, जो अभी थोड़े दिनों पहले ही रिटायर हुए। तो चार डिप्टी गवर्नर्स कौन हो गए उनके, ये मैंने अपने पिछले वीकली राउंडअप में भी कवर किया था। तो चार डिप्टी गवर्नर्स कौन से, महेश कुमार जैन, माइकल पात्रा, राजेश्वर राव एंड फोर्थ इज टी रविशंकर। हमारे गवर्नर हमें पता है शक्तिकांता दास है, ही इज द 25th गवर्नर ऑफ RBI। ये ठीक है सब लोगों के लिए? इज दिस क्लियर फॉर एवरीवन टू नोट? इज दिस ओके? ऑलराइट, जल्दी जल्दी थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी आगे बढ़े। इफ ऑल इज ओके, कैन वी मूव अहेड गाइस? ऑलराइट, थैंक यू गाइस। मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट पॉइंट नंबर 8। ये थोड़ी पॉलिटिकल न्यूज है, बट ये भी जानना जरूरी है कि कौन चीफ मिनिस्टर बने, बिकॉज हमारे इलेक्शंस वर अ वेरी वेरी हॉट टॉपिक ऑफ डिस्कशन बिकॉज ऑफ द कोरोना स्प्रेड एंड एवरीथिंग एल्स दैट हैपन अराउंड इट। ये वो स्टेट इलेक्शंस थे जहाँ पे बहुत कीनली स्टेट इलेक्शंस कंडक्ट हुए एंड समवेयर और द अदर गवर्नमेंट और द कंसर्न पार्टीज पुट अ ब्लाइंड आई टू द अमाउंट ऑफ स्प्रेड ऑफ कोरोना वायरस व्हिच दीज रैलीज और इलेक्शन रैलीज वर causing, right? So a lot of brickbats have gone the way of the government, not just the government but also the state government. However, the elections were done, 2nd May ko result aaye the, to uske andar West Bengal ke andar Trinamool Congress became third time lucky and Mamata Banerjee has taken oath as the chief minister of West Bengal for third consecutive time. She is the second woman to be sworn in for 3 consecutive time as the chief minister. First one was Sheila Dikshit. She was the chief minister for 3 consecutive terms of Delhi. Important kya hai? Ye bhi janna ki hamare governor kaun hai? Jagdeep Dhankar. Jagdeep Dhankar nahi unhe oath dilai thi. So Jagdeep Dhankar is the governor of West Bengal. West Bengal. Theek hai ji, aage badh sakte hain. Can we move ahead? If we can move ahead, can you give me a thumbs up? Yes, Kartik. पहले भी मैंने अपनी discussions में किया था, newspaper पढ़िए, newspaper जब पढ़ने की आप आदत डाल देंगे तब आपको ये जो news है वो over a period of time repeated सुनाई देगी। MDCO, TCC, कोई भी TCS के बारे में आर्टिकल आएगा उसमें MDCO का नाम जरूर होगा, चंद्रशेखर जी का नाम जरूर होगा। कभी भी वेस्ट बंगाल के बारे में बात होगी तो तृणमूल कांग्रेस, ममता बनर्जी के बारे में जरूर बात होगी। सो इफ यू गेट इन द हैबिट ऑफ रीडिंग द न्यूज़पेपर ओवर एंड ओवर अगेन, यू आर नॉट लाइकली टू रट्टोफाइड, आपको ये ऑटोमेटिकली चीजें याद रहेंगी। इज दैट क्लियर कार्तिक रस्तोगी? ऑलराइट, थैंक यू गाइस, वी मूविंग अहेड। एक और पॉलिटिकल जो चीज है विच इज पॉइंट नंबर नाइन है हमारा, M.K. Stalin has been appointed as the Tamil Nadu chief minister, right? He was given oath by Banwari Lal Purohit, who is the governor of Tamil Nadu. ठीक है,
ये कौन सी पार्टी के हैं, ये डीएम के हैं, द्रविड़ मुनेत्र कजगम, द्रविड़ मुनेत्र कजगम इज द फुल फॉर्म ऑफ डीएनके, ही इज द करंट प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी एज वेल, ही इज द सन ऑफ फॉर्मर चीफ मिनिस्टर एम करुणा के करुणानिधि, ही वॉज द चीफ मिनिस्टर फॉर क्वाइट अ लॉन्ग टाइम ड्यूरिंग हिज टेन्योर इन द पोलिटिकल करियर. So there are two essentially major parties of Tamil Nadu, AIADMK and DMK. ये हमारी जयललिता वाली पार्टी थी, ये हमारी करुणानिधि वाली पार्टी थी. Both these stalwarts passed away last year or last to last year. Now the second generation is taking over, right? So currently Tamil Nadu के इलेक्शंस जो थे वो डीएमके ने जीते, द्रविड़ मुनेत्र कजगम जिनके थ्रू जिनके प्रेसिडेंट एम के स्टालिन को चीफ मिनिस्टर घोषित किया गया. गवर्नर ऑफ तमिलनाडु इज बनवारी लाल पुरोहित, दैट इज आल्सो इम्पॉर्टेंट. ये इम्पॉर्टेंट नहीं है कि उन्होंने कितनी सीटें जीती एंड ऑल ऑफ दैट इज नॉट इम्पॉर्टेंट. क्लियर है, आगे बढ़ सकते हैं. यार मतलब फुल फॉर्म इम्पोर्टेंट है या नहीं है वो नहीं मुझे पता, बट अगर आपको इफ यू आर अ करंट अफेयर स्टूडेंट एंड यू डोंट आस्क कि यार कि डीएमके है उसका फुल फॉर्म क्या होना चाहिए और मुझे नहीं पता शुड आई नो इट और नॉट, फॉर योर पर्सनल नॉलेज यू शुड डेफिनेटली नो द फुल फॉर्म ऑफ डीएमके, वेदर इट कम्स इन द एग्जाम और इट डजंट कम इन द एग्जाम, दैट डजंट मैटर. चलिए क्विकली मूविंग ऑन. पुडुचेरी में भी इलेक्शन हुए थे, असम में भी इलेक्शन हुए थे. पुडुचेरी में एनआर कांग्रेस के चीफ एन रंगासामी ने जीती इलेक्शन और उनको चीफ मिनिस्टर भी बनाया गया. एन रंगासामी, राइट, ही इज बीन अपॉइंटेड एज द 20th चीफ मिनिस्टर ऑफ यूनियन टेरिटरी ऑफ पुडुचेरी. अच्छा, अब पुडुचेरी इज अ यूनियन टेरिटरी, तो वहां पे गवर्नर नहीं होते, वहां पे लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं. यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं डॉक्टर तमिलसाई सुंदरराजन. ये इससे पहले कौन थी, इससे पहले थी किरण बेदी जी हु वॉज द लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ पुडुचेरी. लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ पुडुचेरी तमिलसाई सुंदरराजन से पहले थी किरण बेदी. रंगासामी है बेटा, रंगास्वामी नहीं है, रंगासामी, दैट्स व्हाट इज रिटन, रंगास्वामी नहीं, रंगासामी. ठीक है जी, आगे बढ़ सकते हैं. सो लेफ्टिनेंट गवर्नर हमारे आपके देख सकते हैं डॉक्टर तमिलसाई सौंदरराजन. दोज आर स्टिल वॉचिंग द वीडियो एंड हैव नॉट लाइक द वीडियो, प्लीज मेक श्योर दैट यू लाइक द वीडियो, सब्सक्राइब टू द चैनल, right, not just the YouTube channel but our Instagram page as well, Instagram, Facebook, and join our two Telegram pages or two Telegram channels for IPM at Pratham Test Prep and CLAT at Pratham. These are the spaces, and you can also find us on Quora. There is a space that we have which is called the best UG colleges in India. Obviously this appeals to you now, so that is one thing that you can definitely have a look at, or you can find your faculties on Quora and ask them the questions directly, right? I hope this is clear. Aage badhte hain to the next slide. Aaj ki aakhri जो इम्पोर्टेंट न्यूज है वो ये है कि इंडिया अब सेकेंड पोजिशन में पहुंच चुका है इन आईसीसी टी20 रैंकिंग्स. सो आईसीसी टी20 रैंकिंग्स के अंदर नंबर वन पे है इंग्लैंड, दूसरे नंबर पे है इंडिया. अगर आप ओडीआई की बात करेंगे, ओडीआई के अंदर न्यूजीलैंड नंबर वन पे है, ऑस्ट्रेलिया नंबर टू पे है और तीसरे नंबर पे है इंडिया. टेस्ट की अगर आप बात करेंगे, टेस्ट के अंदर नंबर वन पे है इंडिया, नंबर टू पे है न्यूजीलैंड, और हमारे और न्यूजीलैंड के बीच में होगी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जो होगी लंदन इंग्लैंड के अंदर एट अ न्यूट्रल लोकेशन.
played between teams which are alien to this condition as well. So ये वो important news है जो आपको मैं बताना चाहता था from the point of view of the important weekly roundups. ठीक है, so और कोई अगर आपको प्रश्न पूछना है तो पूछ लीजिए. वी आर डन फॉर द वीकली राउंड अप. कोई क्वेश्चन है तो प्लीज आस्क ऑन द चैट. आई विल बी मोर देन हैप्पी टू टेक देम राइट नाउ. एनी क्वेश्चंस? इफ देयर आर नो क्वेश्चंस वी कैन मूव ऑन. डीयू जैड होगा या सीयूसीड होगा, ये तो टाइम ही बताएगा. सुशांत वेट कीजिए, पढ़ाई करते रहिए. चाहे डीयू जैड हो या सीयूसीटी हो, क्यूए वीए LR होगा ही होगा, GA भी थोड़ा सा होना चाहिए. तो आप पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, एग्जाम की तैयारी करते रहिए. कोई ये तैयारी आई कैन अश्योर यू इज नॉट गोना गो वेस्ट, वेदर यू स्टडी फॉर इट फॉर योर UG कॉलेजेस नाउ और यू स्टडी फॉर योर PG एंट्रेंसेस लेटर. दिस इज व्हाट वी आर टीचिंग नाउ इज व्हाट इज गोना हेल्प यू लेटर ऑन एज वेल. प्लीज नोट, हमारा बैच 9 जो है क्रैश कोर्स का वो अभी स्टार्ट हुआ है. कल स्टार्ट हुआ था मंडे को. सो इन केस यू हैव नॉट जॉइंड, प्लीज जॉइन प्रथम राइट अवे. नंबर्स दैट यू नीड टू कॉल आर 5 times 9 75392 एंड यू कैन ऑल्सो कॉल अस ऑन 8826444288. इन दो नंबर्स पे आप कॉल करके हमारे बैच 9 क्रैश कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं. In case your friends need to join, these are the numbers that you can share with your friends. They can join the batch 9 and experience the Pratham Edge. Right, I hope all of you are safe and secure in the comforts of your homes. Aap sab log surakshit hain, safe hain. Agar any of your family members has corona, please I genuinely pray for their fast recovery and I hope all of them, all your family members and you yourself come back to full health soon. Do pray for our team members who are fighting COVID right now, that they come back stronger with full health to come back and teach you as well, right? So please pray for our team as well. Hamare ko yaadon mein and duaon mein yaad rakhiyega. This is the video which is live, so obviously it is going to be available, Tanisha. Then you have Yogita. Retake classes kabs continue hongi? Beta, classes to continued hain, thoda sa frequency kam hai. We are trying to give you more time to practice your mocks a lot more. We'll be doing the analysis and current affairs as it is. मॉक्स तो आपको ये वेट नहीं करनी चाहिए कि आपका कोर्स हो गया नहीं हुआ, कितना हो गया कितना नहीं हुआ. यू शुड स्टार्ट गिविंग योर मॉक्स राइट अवे. जिन लोगों ने हमारे बैचेस 1 to 7 ज्वाइन किए थे उनका तो कोर्स ऑलरेडी खत्म हो चुका, तो दे आर इन द बेस्ट पोजीशन टू गिव देयर मॉक्स. जितना मॉक्स प्रैक्टिस करोगे, यू विल बी बेटर प्रिपेयर्ड, राइट? मोर एंड मोर मॉक्स दैट यू हैव द बेटर आर योर चांसेस टू क्लियर. ऑलवेज याद रखिए, प्रिपरेशन के साथ साथ मॉक्स देना बहुत जरूरी है. नहीं देंगे तो प्रॉब्लम है. ओके सर, सिम्बायसिस में स्टैटिक जी दोनों आती है बेटा. सिम्बायसिस में स्टैटिक जी के आती है और करंट अफेयर्स दोनों आ सकती है. सर मेरी जो वीकली राउंड अप है दे कम एवरी ट्यूजडे एट 2 PM. सो यू कैन कम बैक ऑन टू द चैनल एट ऑन 2 PM एवरी ट्यूजडे एंड यू विल सी मी. Yes, जो भी हमने पिछले दो एक दो दिन में CA किए हैं या हमारे पिछले दो तीन दिन में जो हमारे लाइव सेशंस हुए हैं ऑन द करंट अफेयर्स टॉपिक्स ऑफ द लास्ट 3-4 days, जरूर देख के जाइएगा. आपकी क्राइस्ट इंटरव्यू में जरूर हेल्प करेगा. GK आता नहीं है यार IPM में, थैंकफुली किसी भी IPM में, ना रोहतक में, ना IPM इंदौर में, ना जिपमेट में, एज ऑफ नाउ नहीं आता. बट इन सबकी इंटरव्यूज में डेफिनेटली आपसे करंट अफेयर्स पूछा जाएगा. आर्यन कंडेलवाल, यू कैन डू द एग्जाम्पलर, यस यू कैन. बट पॉइंट ये है बेटा कि NCERT के अंदर एंड एंट्रेंसेस के अंदर बहुत बड़ा डिफरेंस ये है कि
कि हियर वी आर ओन इन एंटेंसेस वी वांट टू नो वेदर यू हैव गॉट द आंसर राइट और रॉन्ग वी नॉट कंसर्न अबाउट हाउ यू हैव गॉट द आंसर राइट और रॉन्ग एनसीईआरटी में स्टेप्स के मार्क्स बहुत ज्यादा हैं उनको ये पता करना है कि आपका आंसर सही कैसे आया सो दे विल लुक एट ऑल द स्टेप्स एंड गिव यू मार्क्स फॉर ईच स्टेप Here in the entrances, we are not concerned about how you've got the right answer or the wrong answer as long as you mark the answer. So here in the entrance, you have to find the shortest time to clear, to do a question. Whether you do NCERT for brushing up concepts or you straight away jump into the content that we are providing, both will be helpful for you to clear the exam. Yes, Meenakshi, you can prepare. You can definitely get take the Pratham mocks. You can again call up on these two numbers that I'm giving you, or you can call up on 98213833322. Is number pe bhi aap baat kar sakte hain if you want to purchase the mocks for IPM. Please, aap hamare ko is number pe bhi phone kar sakte hain. Ek hafte ke baad start. If you're from batch 8, you can probably start after another week. मीनाक्षी जी आपने नोट कर लिए होंगे नंबर तो ये हमारे मॉक्स के लिए नंबर है आईपीएम का हो या क्लैट के हो ये सारे नंबर दिस इज द मॉक्स नंबर्स दैट वी हैव डीयू जेट के लिए बेटा अगर अगस्त है तो जुलाई 2020 से आप सेफली स्टार्ट कर सकते हैं करंट अफेयर्स ठीक है जी बहुत बढ़िया थैंक यू वेरी मच Thank you for taking our time to watch this video with us. I hope all of you enjoyed the video. If you did, please give us a thumbs up and like the video. Don't forget to subscribe to the channel and press the bell icon so that you are aware of all the live sessions that are going to come in the future. Aap hamarko Telegram pages pe bhi hamarko aap mil sakte hain. Agar aap Meenakshi ji aap hamare Telegram channel ko zarur join kijiyega. You'll get more content, right? To practice for IPM. तो आप इनमें ये चैनल हमारा सब्सक्राइब कर सकते हैं आप हमारे मॉक्स लेने हैं तो आप ले सकते हैं बैच 9 अभी स्टार्ट हुआ यू कैन गिव अस अ कॉल ऑन दीज नंबर्स इफ यू वांट योर फ्रेंड और योर सेल्फ टू जॉइन द बैच 9 ऑफ प्रथम क्रैश कोर्स ठीक है आप हमारे को कोरा पे भी देख सकते हैं इंस्टाग्राम पे भी देख सकते हैं एंड आप हमारे चैनल पे तो ऑलरेडी हैं राइट थैंक यू गाइज ऑल द वेरी बेस्ट फॉर योर प्रिपरेशन आप सब लोगों की तैयारी अच्छी चले आप सब लोग सेफ रहें सिक्योर रहें अपने घर पे सुरक्षित रहें अगर आप सब लोग एनी ऑफ यू आर फाइटिंग कोविड आई होप आई प्रे फॉर योर फास्ट रिकवरी आई प्रे फॉर योर फैमिलीज फास्ट रिकवरी कम आउट ऑफ दिस इन अ मच हेल्दियर पोजीशन सो दैट यू आर एबल टू फेस द वर्ल्ड फास्ट I also request all of you to pray for our team to get better and hopefully they should get better and come back and teach you with in full health and I hope they recover as well. All the very best. Thank you very much. Take care and bye.